गुआम रे तांडव रचिछि टाइफोन मवार चारिआडे झड़ परर विभीषिका हरिकेन शक्ति रे शह शह गछ उपुड़ी भांगी घर द्वार विद्युत खुंट उपुड़ी पड़ी घंटा प्रति 225 किलोमीटर बेगरे पवन बहिथिला प्रशांत महासागर रे आगकू आहुरी शक्तिशाली हेबा मवार एबे ताइवान अभिमुखे अग्रसर हेउछि अमेरिकार जॉइंट टाइफोन वार्निंग सेंटर बा जेटीडब्ल्यूसी कहिछि सुपर टाइफोन मवार तीव्रता आगकू पिक छुईब घंटा प्रति पवन बेग 270 किलोमीटर छुईब कैटेगरी 5 झड़े परिणत होब मवार 2000 मसीहा परठू पश्चिम प्रशांत महासागर रे मे मासरे अन्य कौनसी सामुद्रिक झड़र एते अधिक तीव्रता नथिला जलवायु परिवर्तन मवार भली शक्तिशाली झड़ सृष्टि करुछि गुआम रे स्थलभाग मुहा हेबा सहित बलियान होइथिला मवार दिने दिनक भितरे कैटेगरी 1 रु कैटेगरी 4 झड़े परिणत होइथिला मवार द्रुत शक्तिशाली हेउथबा सामुद्रिक झड़ विपज्जनक हेउछि गत वर्ष अमेरिकार फ्लोरिडा रे तांडव रचिथिला हरिकेन यान लैंडफॉल करिवार किछि घंटा पूर्वरु विध्वंसकारी एवं शक्तिशाली बात्या रे परिणत होइथिला सेपरि 2021 रे हरिकेन इडा लैंडफॉल करिवा पूर्वरु बलियान होइथिला जलवायु रे परिवर्तन प्रभाव रे दाना बांधुछि सीरीज बात्या 2002 रे कैटेगरी 4 रो टाइफोन पोंगशोना गुआम रे व्यापक क्षयक्षति करिथिला संपर्क में अधिक आलोचना करबा देवाशीष जेना पाणीपाग विशेषज्ञ आम सहित जोड़ी होती आपको स्वागत करुच्ची कलिंग टीवी को सुध जेना किभଳି देखुछंती ये जलवायु परिवर्तन प्रभाव की बात्या हरिकेन भली एवं टाइफोन कथा मध्ये आमे कहि परिबा ये गोटे पर गोटे सीरीज बात्या सामना को आसुची जलवायु परिवर्तन प्रभाव ए सब नमस्कार निश्चित भावे वर्तमान जो परिस्थिति रहुची आपणकर जलवायु परिवर्तन तो दिन को दिन तार प्रभाव बढ़ुची पृथ्वी पृष्ठर तापमात्रा मध्ये बढ़ुची या सहित समुद्र जो तापमात्रा तार मध्ये वृद्धि आसुची वर्तमान परिस्थिति रे आपण माने देखिथिबे वर्तमान परिस्थिति आमे मध्ये एक बात्या को फेस कले जोटा कि म्यांमार अंचल देखि गति कला सेपरी आपनकर समुद्र पृष्ठ रे वर्तमान मध्ये तापमात्रा अनुकूल रहउची एवं प्राय जोटा आपनकर पैसिफिक ओशियन रहउची मुख्यतः सेठी आपनकर बात्यार संभावना बहुत अधिका थाए एज कंपेयर्ड टू अदर ओशियन जार प्रभाव मध्ये वर्तमान देखुचंती आमे मावर टाइफोन जोटा ऑलरेडी वाम रे क्रॉस करि सारिची कैटेगरी 4 टाइफोन रूपे सेठी मध्ये प्रभाव बहुत अधिका थिला पवन र वेग मध्ये बहुत अधिका थिला वर्षा प्रभाव मध्ये रहितला एवं आस्ते आस्ते एटा वर्तमान जो पाणीपाग र परिस्थिति रहुची वर्तमान 185 किलोमीटर पर आवर रे गति करछि एवं तार गस्टिंग अप टू स्पीड 230 किलोमीटर पर आवर मध्ये जाय पारे समुद्र रे एवं परवर्ती समय रे एटा अप टू 29 पर्यंत आपनकर जो उत्तर फिलीपींस रहउची दक्षिण ताइवान रहउची से पाखपाखी अंचल को आसी पारे तापर आपनकर रिकवर चांसेस रहउची उत्तर उत्तर पूर्व दिगरे जापान आड़ को गति करबा चांसेस होउची मुख्यतः आज्ञा पूर्व जे देखिबा 2002 रे कैटेगरी 4 टाइफोन पोंगशोना ये गुआम रे व्यापक भाव रे क्षयक्षति घटाइथिला एवं प्राय 6000 कोटी टंकार क्षयक्षति होइथिला जहा सूचना रहउची 21 वर्ष परे पुणी एक टाइफोन गुआम रो जो भौगोलिक स्थिति रहिछि से समुद्र मध्य रे रहिछि गोटे द्वीप भाबे मुख्यतः अमेरिकार जोटा गोटे आर्मिंग रो जोटा टेरिटोरी सेटा मुख्यतः तो निश्चित भाबे सेठी लोक संख्या कम थिले मध्ये जे द्वीपपुंज सेटा समुद्र मध्य रहउची जदि बात्याटी ता देखि गति करछि निश्चित भाबे सेठी क्षयक्षति अधिक ही तो ता पूर्व आशा करा जाउछि जे सेठी निश्चित भाबे प्रिकॉशनरी एक्टिविटी जोटा रहउची से माने नै थिबे तो निश्चित भाबे वर्तमान परिस्थिति जहाँ देखा आगु को 3-4 दिन मुख्यतः एटा बात्याटी आस्ते आस्ते वीक हेबार चांसेस होउची कैटेगरी 3 टाइफोन रूपे एवं देन एटा मुख्यतः प्रभाव रहबो जो लुजन अंचल अछि फिलीपाइंस रो कागाइन वैली अंचल रहउची से अंचल रे वर्षा सामान्य रहि पारे भारी वर्षा मध्य रहि पारे पवन मध्य सेठी हेई पारे फिलीपाइंस वर्तमान ताइवान मुहा मध्य टाइफोन मवार एवं कैटेगरी 5 झड़ हेबार मध्य संभावना रही वर्तमान समय आमे जदि आकलन कथा कहया पूर्वरु आमे रिसेंटली जो बात्या कथा आमे कहिबा मोका कथा
जहाँ आकलन रही ताठू आहुरी मध्य अधिक पवन विंड स्पीड रही एवं इंटेंसिटी मध्य रही एवं या इंटेंसिटी रे एते अधिक कहीं रोचे अधिक बड़ कहीं गोटाऊँ आकलन कहीं सठिक होना एवं ये परिप्रेक्षी कैटेगरी 5 रे मध्य झड़ हबार संभावना रहुची टाइफून मोर तो याकु नहीं कौन कहे ताइवान मुहा होउची ना आपण जो कहले आकलन सठिक ही हेछि आपणकर भारत परिप्रेक्षी बा म्यांमार परिप्रेक्षी जो बात्यटी पूर्वानुमान हेतला हां तार आकलन पूरा सठिक ही हेछि किंतु विंड स्पीड टिके अधिक रहिला सितुजना निश्चित भाव विंड स्पीड कैटेगरी 4 ही जाइछि 210 अराउंड केएमपीएस मोकारे थिला आगे वर्तमान परिप्रेक्षी जो देखिबा हमें मावर निश्चित भाव जोटा पैसिफिक ओशियन रो गोटे सिस्टम ओके तार सी सरफेस टेम्परेचर ता अनुसार एवं आपण ट्रॉपिकल साइक्लोन हिट पोटेंशियल जोटा रोची से माने तार मोमेंट एवं गतिपथता सहित इंटेंसिटी को स्थिर करी थांती तो ऊपर जो वायु प्रभाव रोची सेटा मध्ये तार दिग को ठीक माने सुचाई थाए निश्चित भाव वर्तमान एटा कैटेगरी 4 रो लोअर हायर अपर वर्जन एवं कैटेगरी 5 रो लोअर वर्जन टाइफन रूपे ही वर्तमान अछि अतिक्रम गुआम को अतिक्रम करि सरिछि आज्ञा वर्तमान वीक हेबार चांसेस रहउछि अप टू संडे जाई तार पीक इंटेंसिटी रहइबो तापर आस्ते आस्ते कमिबो मे 29 पर कमी कि आपनकर जापान वर्ष जापान जीवा चांसेस किंतु यार परिप्रेक्षी रे हम देखिबा भारत परिप्रेक्षी रे आर प्रभाव परोक्ष रहउछि मानसून टिके प्रभाव हे पारे मानसून ओके मानसून प्रभाव हो पारे भारत परिप्रेक्षी जो देखा जाए किंतु गुआम रे 21 वर्ष पर एते बड़ भयंकर टाइफून देखुची गुआम एवं अनेपटे ताइवान मुहा मध्य टाइफून मार ये गोटे पर गोटे सीरीज आमे कहि परिबा आगौची एवं इंटेंसिटी मध्य किछि कम नुहे 270 किलोमीटर मध्य घंटा प्रति पवन वेग रही पारे बोली कुआ जाउची निश्चित जेपरि आलोचना करथिले वर्तमान कंडीशन रे एयर स्पीड 230 अराउंड जाई पारे किंतु जहाँ फोरकास्ट रहउची आगो को आस्ते आस्ते वीक हेबार चांसेस रहउची कैटेगरी 3 टाइफून हे पारे आगो को रविवार भीतर ओके बहुत बहुत धन्यवाद अधिक आलोचना करथिबारो हम सहित देवाशिष जेना पाणीपाग विशेषज्ञ विस्तृत आलोचना रे जोड़ी होइथिले।